देखिए डॉक्टर साहब, कैसी हालत हो गई है खांस खांस कर, कोई दवाई हो तो दे दीजिए। ठीक है, मैं इनको ऐसा इंजेक्शन लगाऊंगा कि ठीक हो जाएंगे। हाँ, ठीक है, लगा दीजिए। अरे भैया कहाँ गए? ढूंढो कहाँ गए। ये देखो यहाँ पे पहुँच गए। पेशेंट कहाँ गया? अरे ये देखो रहे। अरे फिर से गायब हो गए। अरे यार जल्दी, ये देखो यहाँ पे आ गए हैं। अरे यार अब यहाँ आ गए। अरे ये फिर से गायब हो गए। वो रहे। इस सज्जन को क्या तकलीफ है भाई? कहाँ चले गए? वो रहे। अरे ये फिर से गायब हो गए। कहाँ गए? ये देखो ये इसके नीचे पड़े हैं। चलो। अरे फिर से गायब। ये देखो यहाँ पे है।